वेलकम टू ऑल ऑफ यू ऑफ द मैथ स्पेशल क्लास। चाहे आप एसएससी सीजीएल की प्रिपरेशन कर रहे हो, सीपीओ की, रेलवे की या सीएचएसएल के लिए, ट्रिग्नोमेट्रिक टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। ये है ट्रिग्नोमेट्री का पार्ट 27। इससे पहले पार्ट 1 से पार्ट 26 तक मैं ऑलरेडी प्रोवाइड कर चुका हूँ। जो लोग नहीं देखे वो देख सकते हैं। 260 क्वेश्चन ऑलरेडी मैं कंप्लीट करा चुका हूँ। आप मेरे चैनल के प्लेलिस्ट सेक्शन में जाकर के इन सारे वीडियो को देख सकते हैं, ठीक है। और ये लास्ट पार्ट है क्योंकि मैंने आपको ट्रिगो से 271 क्वेश्चन कंप्लीट कराने वाला था। तो इस वीडियो में हम देख रहे हैं 261 से 270 तक के वीडियो सोल्व। 271 नॉट फॉर 270, 271 तक के एक क्वेश्चन और एक्स्ट्रा था तो हम इसमें देखने वाले हैं। और इसके बाद आपका ट्रिगो टॉपिक बहुत पूरी तरह से कंप्लीट हो जाता है। सीजीएल प्री मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से, सीएचएसएल प्री मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से, सीएचएसएल एमटीएस जितने भी एग्जाम होते हैं सारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से कंप्लीट हो जाता है, ठीक है। तो चलिए अगेन आपको इस बता दूं बात कि इंग्लिश स्पेशल कोर्स मेरे सेकेंड चैनल पे स्टार्ट हो चुका है और ये है फ्री ऑफ कॉस्ट। इसमें कोई आपको पे देने की ज़रूरत नहीं है। तो आप क्या कर सकते हो, आप सीजीएल की प्रिपरेशन कर रहे हो या सीपीओ की, सीएचएसएल की, एमटीएस की, आप क्या कर सकते हो, एसएससी एग्जाम्स क्रैक मेरा चैनल है। आप यूट्यूब चैनल पे अपने ये सर्च करो एसएससी एग्जाम क्रैक, आपको वहाँ पे लोगो मिल जाएगा सर्च करने के बाद। और वहाँ पे ये सब्सक्राइब का बटन होगा रेड कलर का, उसको प्रेस कर लीजिएगा। और ये बेल आइकन के ऊपर भी प्रेस करके क्लिक करके वहाँ पे ऑल नोटिफिकेशन का ऑप्शन प्रेस कर लीजिएगा। क्योंकि यहाँ पे अभी ग्रामर सीरीज स्टार्ट हो चुकी है। नाउन का पार्ट 1, पार्ट 2, पार्ट 3 प्रोवाइड कर चुका हूँ। कल आपका नाउन का पार्ट 4 भी मिल जाएगा। इस तरह से नाउन का पूरी तरह से थ्योरी कंप्लीट हो जाएगी क्योंकि पार्ट्स ऑफ स्पीच कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद मैं प्रैक्टिस क्वेश्चन कराऊंगा नाउन पे 70+ क्वेश्चन कराने वाला हूं, ठीक है। प्रैक्टिस क्वेश्चन जो आपके एसएससी एग्जाम्स में पूछे गए। तो यहाँ पे सिर्फ ये नहीं होगा, ग्रामर भी मैं पढ़ाने वाला हूं, एज वेल एज आपको वोकैब सेक्शन भी कंप्लीट कराऊंगा। और थर्ड आपको होगी प्रैक्टिस सीरीज। ये सारी चीज़ें मैं आपको कंप्लीट कराऊंगा जिस तरह से आपको मैथ मेरे चैनल पे मिल रहा है। तो ये भी मेरा सेकंड चैनल है, इस पे भी मैं ही पढ़ाने वाला हूँ। तो डोंट वरी अबाउट इट। अगर आपको मैथ इंग्लिश में आपको वीकनेस फील होती है तो अगर आप सीक्वेंस वाइज सीरीज को फॉलो करोगे तो आपको वीकनेस दूर हो जाएगी। चलिए, ये सारे टॉपिक्स ऑलरेडी कंप्लीट कराए जा चुके हैं। तो जो लोग नहीं देखे वो देख सकते हैं। मेरे चैनल के प्लेलिस्ट सेक्शन में जाइएगा, वहाँ पे मैंने सारे टॉपिक्स की फोल्डर अरेंज कर चुका हूँ। कोई भी टॉपिक्स आपको मैथ पढ़ना है तो आप वहाँ पे मेरे प्लेलिस्ट के सेक्शन में फोल्डर पे जाकर के क्लिक कीजिए, सारे टॉपिक्स की लिस्ट मिल जाएगी, वहाँ से आप पढ़ सकते हो। ट्रिग्नोमेट्रिक से 271 क्वेश्चन कराने वाले थे, इस वीडियो में 261 से 271 तक के क्वेश्चन में आपको कंप्लीट कराऊँ। और जो लोग टेलीग्राम चैनल पे ज्वाइन नहीं है तो इस वीडियो के कमेंट्स बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप ज्वाइन कर सकते हैं। वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक कर सकते हैं आप, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 261 पे आते हैं। ये क्वेश्चन मेंस 2016 में पूछा गया है। देखिए क्या दिया गया है, इफ साइन p प्लस कॉस p इज इक्वल टू 2, यानी हमारे पास दिया गया है कि साइन p प्लस कॉसेक p इज इक्वल टू 2। तो हमसे पूछा क्या गया है कि साइन 7 पे पावर p प्लस कॉसेक 7 पे पावर p इस तरह से दिया गया है। तो हमें क्या होगा इसकी वैल्यू। आपको पता है कि इस 2 को मैं ब्रेक कर सकता हूँ, 1 प्लस 1 इज इक्वल टू 2। तो अब देखो साइन p 1 और कॉसेक p कब 1 होता है, जब p की वैल्यू मैं क्या रख दूं 90 डिग्री, यानी साइन 90 भी 1 होता है, कॉसेक 90 भी 1 होता है। यानी हमें ये पता चल गया p की वैल्यू क्या है 90 डिग्री। तो चलो इसको मैं लिख सकता हूँ साइन p पे पावर 7 प्लस कॉसेक p पे पावर 7। अब साइन p की वैल्यू क्या है, यहाँ से देखो 1 पे पावर 7 प्लस कॉसेक p की वैल्यू क्या है 1 पे पावर 7। और 1 दुनिया किसी भी नंबर 1 को, सॉरी फॉर डैट, बोलने में मैंने वो बोल रहा हूँ, 1 पे दुनिया का कोई भी पावर हो तो वो उसकी वैल्यू क्या होती है 1 ही होती है। तो 1 प्लस 1 कितना हो गया 2 इज द राइट आंसर। और ये क्वेश्चन मेंस के पेपर में पूछा गया है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। क्वेश्चन नंबर 262 क्वेश्चन करने से पहले 2 फॉर्मूले मैं बताता हूँ। एक होता है cos x माइनस वाई, इसका फॉर्मूला होता है cos x इंटू cos y प्लस sin x इंटू sin y। और एक और होता है, अगर मैं इसी को इस तरह से लिखूँ cos x प्लस y, तो वो होता है cos x इंटू cos y माइनस sin x इंटू sin y। ये फॉर्मूला होता है। अगर मैं sin a प्लस b का, चलो मैं दोनों ही बता देता हूँ, sin x प्लस y होता है sin x इंटू कॉस वाई प्लस कॉस x इंटू साइन वाई। और उसी तरह से sin x माइनस वाई होता है
साइन एक्स इंटू कॉस वाई माइनस कॉस एक्स इंटू साइन वाई। ये चारों फॉर्मूले होते हैं। और एक और फॉर्मूला है, आपको मैं लिख देता हूँ, कॉस सी प्लस, सॉरी फॉर डैट, यहाँ पे लिखने में मिस्टेक हो रही है। चलिए अब मैं यहाँ पे बताता हूँ। देखिए कॉस सी प्लस कॉस डी, या मैं इस तरह से इसको एक्स वाई में ही रिप्लेस कर लूँ, कॉस एक्स प्लस कॉस वाई। इसका फॉर्मूला होता है 2 कॉस एक्स प्लस वाई बाई 2 इंटू कॉस एक्स माइनस वाई बाई 2। तो इन दो फॉर्मूला का यूज करना है हमें इस क्वेश्चन में, इस वाले का और इस वाले का। देखो ध्यान से, कॉस एक्स प्लस कॉस वाई प्लस साइन एक्स प्लस साइन वाई, यहाँ प्लस है, इक्वल टू 1 दिया गया। देखो इसकी वैल्यू में, देखो यहाँ से ये वाला दिया गया है, तो इसको मैं लिख सकता हूँ कॉस एक्स माइनस वाई, कॉस एक्स माइनस वाई इक्वल टू, यहाँ पे क्या दिया गया है -1। आगे बढ़ते हैं। अब देखो कॉस एक्स माइनस वाई, -1 कब होता है? जब कॉस 180 डिग्री का वैल्यू होता है। क्यों? क्योंकि देखो कॉस 180 को मैं लिख सकता हूँ कॉस 90 प्लस 90, और कॉस 90 क्या होता है? माइनस साइन 90, और माइनस साइन 90 क्या होता है? माइनस। कॉस 90 प्लस थीटा क्या उस कॉस साइन में चेंज होगा और निगेटिव हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि सेकेंड क्वाड्रेंट में क्या होता है? कॉस निगेटिव। तो इस तरह से कॉस 180 डिग्री की वैल्यू क्या होती है? -1, इसलिए मैंने डायरेक्टली -1। तो यहाँ से आपको ये पता चल गया x माइनस वाई, एक्स माइनस, क्योंकि कॉस कॉस था, x माइनस वाई क्या हो गया? 180 डिग्री के बराबर हो गया। अब जो क्वेश्चन हमें निकालना है उसको देखते हैं। हमें क्वेश्चन निकालना है कॉस एक्स प्लस कॉस वाई। चलो मैं कलर चेंज करता हूँ, कॉस एक्स प्लस कॉस वाई। अभी फॉर्मूला पढ़े हैं कॉस एक्स प्लस कॉस वाई का, ये चलो मैं यहाँ पे लिख भी देता हूँ, 2 कॉस, फॉर्मूला होता है 2 कॉस एक्स प्लस वाई बाई 2 इंटू कॉस एक्स माइनस वाई बाई 2। अब देखो कॉस एक्स माइनस वाई की वैल्यू क्या है? 180 बाई 2, यानी कि ये क्या हो गया? कॉस 90, और कॉस 90 क्या होता है? 0। तो 0 इंटू दुनिया का कितना भी नंबर मल्टीप्लाई कर लो, वो उसकी वैल्यू क्या होगी? 0। यानी कॉस एक्स प्लस कॉस वाई की वैल्यू क्या आ गई? 0। तो ऑप्शन सी इज द राइट आंसर ऑफ दिस क्वेश्चन। ये क्वेश्चन सीजीएल मेंस 2016 में पूछा गया था। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 263। देखिए क्वेश्चन नंबर 263 क्या दिया गया? द वैल्यू ऑफ द एक्सप्रेशन ऑफ 2 साइन 6 थीटा प्लस cos 6 थीटा माइनस 3 साइन 4 थीटा प्लस cos 4 थीटा प्लस 1। तो ऐसे क्वेश्चन को दो मेथड में बताने जा रहा हूँ। मेथड 1 क्या है? वैल्यू पुटिंग मेथड। जब साइन कॉस का फॉर्म हो तो या तो थीटा की वैल्यू 0 डिग्री रख लो या थीटा की वैल्यू 90 डिग्री रख लो। ऐसा नहीं है कि 30, 45 और 60 पे नहीं बनेगा, लेकिन हमें क्या होगा? ज़्यादा कैलकुलेशन करना पड़ेगा। और जब भी कोई भी वैल्यू हम रखते हैं ना, तो हमेशा याद रखना कि कोई भी कंडीशन अनसेटिस्फाइड नहीं होना चाहिए। तो या तो थीटा की वैल्यू 0 ले लो या 90, कोई पे बना लो। थीटा की वैल्यू 0 पे मैं करके दिखाता हूँ। तो 2 इंटू साइन 0 कितना होता है? 0। 0 पे पावर 6 क्या होगा? 0 प्लस कोस 0 कितना होता है? 1। 1 पे पावर 6 क्या होगा? 1 ही होगा। माइनस 3 इंटू साइन 0 0, 0 पे पावर 4 0, कोस 0 1, 1 पे पावर 4 कितना होता है? 1 ही होता है, प्लस 1। तो ये कितना हो गया? 2 माइनस 3 प्लस 1, डेट मीन्स 3 माइनस 3 0। आंसर क्या हो गया? 0। ये था जब थीटा की वैल्यू मैंने 0 रखा। अब थीटा की वैल्यू 90 रख के भी बना सकते हो। तो 2 इंटू साइन 90 कितना होता है? 1, 1 पे पावर 6 1, कोस 90 0, 0 पे पावर 6 0, माइनस 3 इंटू साइन 90 1, 1 पे पावर 4 1, प्लस कोस 90 0, 0 पे पावर 4 0, प्लस 1। तो देखो 2 माइनस 3 प्लस 1 ऐसे भी आ गया, 3 माइनस 3 इज इक्वल टू 0। तो या तो थीटा की वैल्यू, आप ऐसा नहीं है कि 30 45 सभी पे आएगा आंसर, ऐसा नहीं कि इस पे नहीं आएगा, ठीक है। आई होप यू हैव टू अंडरस्टैंड। अगर नहीं प्रॉब्लम आती है तो आप 30 पे भी रख लेना, लेकिन हमने इसलिए लिया थीटा की वैल्यू 0 और 90 क्योंकि क्या होता है, एक टर्म 0 हो जाएगा, दूसरा टर्म 1 हो जाएगा, इसलिए हमने ये दोनों लिया। दूसरा तरीका क्या है? एक बेसिक तरीका से भी बना सकते हो, देखो ध्यान से, वो मैं बता देता हूं। साइन 6 थीटा प्लस, देखो साइन 6 थीटा प्लस कॉस 6 थीटा, थोड़ी सी हेल्थ थोड़ा उतना सही नहीं है तो थोड़ा बहुत आपको प्रॉब्लम फेस करनी पड़ सकती है वीडियो में। देखिए साइन 6 थीटा प्लस कॉस 6 थीटा
अगर मैं इसको लिखना चाहूँ तो इस तरह से लिख सकता हूँ 1 माइनस 3 साइन स्क्वायर थीटा इंटू कॉस स्क्वायर थीटा, और साइन 4 थीटा प्लस कॉस 4 थीटा हो, इसको एक्सपेंड करके ये लिखा जा सकता है। आपको याद रख लेना होगा क्योंकि ये बहुत जगह काम आने वाला है, इसीलिए मैंने ऐसे कराया, नहीं तो मैं डायरेक्टली वो जीरो वाला से भी मेथड 1 से ही आपको करा के दिखा देता। तो ये होता है 1 माइनस 2 साइन स्क्वायर थीटा इंटू कोस स्क्वायर थीटा। ये दोनों चीज़ें वेरी इंपॉर्टेंट है, अगर आपने नहीं कहीं पढ़ा है तो आप इसको नोट डाउन कर लेना। देखो अब जैसे हम क्वेश्चन में आते हैं, यहाँ पे देखिए ये क्वेश्चन दिया गया था ना, इस क्वेश्चन पे आते हैं। चलिए 2 इंटू, इसको मैं इस तरह से लिख सकता हूँ ये, तो 1 माइनस 3 साइन स्क्वायर थीटा इंटू कोस स्क्वायर थीटा, माइनस 3 साइन 4 थीटा प्लस कोस 4 थीटा को इसके अकॉर्डिंग लिख दूँ तो 1 माइनस 2 साइन स्क्वायर थीटा इंटू कोस स्क्वायर थीटा, और प्लस 1 है। चलो 2 मल्टीप्लाई कर लूँ तो 2 माइनस 6 साइन स्क्वायर थीटा इंटू कोस स्क्वायर थीटा, माइनस 3 से इसमें मल्टीप्लाई करूँ तो माइनस 3 प्लस 3 इंटू 2 6 साइन स्क्वायर थीटा इंटू कोस स्क्वायर थीटा प्लस 1। देखो ये और ये दोनों कैंसिल हो गया, 2 और यहाँ पे प्लस 1 3 माइनस यहाँ पे 3 डैट मीन्स 0। तो मैंने क्यों ये बताया, आपको ऐसा नहीं करना है थीटा की वैल्यू 0 या 90 पुट करना है। इसका यूज समटाइम्स मेंस 2017 में पूछ दिया गया था, जिसको लोगों ने बोला कि क्या है ये डिफरेंट पेपर है। नो, 2017 में यही दोनों का यूज पूछ दिया गया था, ठीक है। तो मैं हमेशा आपको दोनों मेथड इसलिए बताता हूँ क्योंकि आपको समझ में आनी चाहिए क्या चीज़ें करनी होती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं, क्वेश्चन नंबर 264। ये क्वेश्चन भी सीजीएल मेंस 2016 में पूछा गया था। ये क्वेश्चन भी देखिए 264 क्वेश्चन क्या कहा गया है, ध्यान से देखिएगा, आप आसानी से क्वेश्चन को कर सकते हो। हमारे पास दिया गया है cos थीटा इज इक्वल टू एक्स स्क्वायर माइनस वाई स्क्वायर अपॉन एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर। cos थीटा होता क्या है, b अपॉन एच। आपके पास b की वैल्यू है, h की वैल्यू है, तो p की वैल्यू निकाल सकते हो किस तरह से, एच स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर। लेकिन हम इतना नहीं करेंगे क्योंकि हम ट्रिपलेट पढ़ चुके हैं। ट्रिपलेट क्या पढ़े हुए हैं कि अगर ये एंगल थीटा है, थीटा के सामने परपेंडिकुलर है, ये बेस है, और ये क्या होता है हाइपोटेनस, क्योंकि 90 के सामने वाला हाइपोटेनस। अगर देखो आपके पास b पता है, b क्या है एक्स स्क्वायर माइनस वाई स्क्वायर, और ये एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर पता है। तो मैंने आपको ऑलरेडी बताया था, एक इस तरह से बताया था कि ट्रिपलेट होता है 2ab ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर और ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर। ए और बी की जगह पे x कर लो तो 2xy एक्स स्क्वायर माइनस वाई स्क्वायर और एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर। देखो हाइपोटेनस जो बड़ा वाला होता है हाइपोटेनस होता है, और बेस दिया गया है ये, तो बेस ये है, तो h की p की वैल्यू आ गई, यानी p की वैल्यू डायरेक्टली 2xy हम निकालेंगे, ना कि ये चीज़ें करके। और ये मैं कितनी बार बोला था, ट्रिपलेट जरूरी है, और इसमें 2-3 ट्रिपलेट मैंने ऑलरेडी 70 डेज कोर्स में इस तरह के बताया हूँ, और इस वीडियो के पिछले जो लास्ट जो पार्ट था उसमें भी मैंने आपको समझाया था। तो हमारे पास p की वैल्यू क्या आ गई 2xy। क्यों मैंने निकाला अब आपको समझ में आएगा, क्योंकि हमें पूछा गया था cot थीटा की वैल्यू। तो cot थीटा क्या होता है b अपॉन p। b की वैल्यू कितनी है, यहाँ से देखो एक्स स्क्वायर माइनस वाई स्क्वायर, p की वैल्यू 2xy। हमारा आ गया आंसर, कौन सा मैच कर गया, एक्स स्क्वायर माइनस वाई स्क्वायर अपॉन 2xy। ऑप्शन नंबर डी इज द राइट आंसर, और ये मेंस 2016 के पेपर में पूछा गया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं, क्वेश्चन नंबर 265। देखिए क्वेश्चन नंबर 265 क्या कहा गया है, अच्छा क्वेश्चन है और आसानी से आप कर सकते हो ऐसे क्वेश्चन को। दिया गया है x इज इक्वल टू कोसेक थीटा माइनस साइन थीटा, और y इज इक्वल टू दिया गया है सेक थीटा माइनस कोस थीटा। रिलेशन निकालना है x और y में। ऐसे क्वेश्चन में आप वैल्यू पुट मेथड करके आप आसानी से निकाल सकते हो। मैं अब साइन कॉस के फॉर्म में, तो थीटा की वैल्यू मैं क्या निकाल लेता हूँ 45 डिग्री लेकर के बना सकता हूँ। ऐसा नहीं है कि 30 पे नहीं बनेगा, ऐसा नहीं है कि 60 पे नहीं बनेगा। जब 35 पे बनेगा तो 30 पे भी आंसर आएगा, 45 पे भी आएगा, 60 पे भी आएगा, 90 पे भी आएगा, 0 डिग्री पे आया। लेकिन जब भी हम कोई वैल्यू रखें तो सर्टिस्फाइड होना चाहिए। अब ऐसा नहीं कि आप खुद सोचो, मैंने बता चुका हूँ सेक 90
cos 90 जीरो होता है, sec 90 1, sec 90 क्या होता है अनडिफाइंड, तो आप 90 ले लोगे तो प्रॉब्लम में आ जाओगे, ठीक है। और cosec जीरो मैंने बताया था, cosec जीरो होता है अनडिफाइंड, तो जीरो ले लोगे तो डिफाइंड नहीं हो पाएगा क्योंकि cosec यहाँ, तो आप इन तीनों में से कोई वैल्यू ले सकते हो 30 45 और आप आंसर पहुंच सकते हो, ठीक है। ऐसा नहीं कि मैंने 45 लिया तो आपको भी 45, हाँ 45 इसलिए लेते हैं क्योंकि हमें इजीली वैल्यू पता है, साइन का अपोजिट रहता है cosec और cosec का अपोजिट होता है साइन, इसलिए मैंने लिया। तो चलो पहले वाले केस में थीटा की वैल्यू रखूंगा तो x इक्वल टू क्या हो गया cosec 45 √2 sin 45 1/√2, एलसीएम कितना हो जाएगा 2 - 1/√2, दैट मीन्स 1/√2। इस केस में y की थीटा की वैल्यू 45 रखूँ तो sec 45 √2 माइनस cosec 45 cos 45 1/√2, एलसीएम 2 - 1/√2 आप कर लीजिएगा अपने अकॉर्डिंग, तो 1/√2। x और y दोनों की वैल्यू मिल गई हमारे पास। अब हमें पूछा गया रिलेशन, अब ऑप्शन के अकॉर्डिंग पिक करना पड़ेगा हमें, और पिक करके हमें आंसर पे पहुंचना है। ऑप्शन ए पे आते हैं। ऑप्शन ए क्या है, एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर, एक्स स्क्वायर 1/√2 का स्क्वायर यानी कि 1/2, वाई स्क्वायर 1/√2 का स्क्वायर 1/2 प्लस 3, क्या ये 1 के इक्वल आएगा, 1/2 प्लस 1/2 1, 3 और 1 4, 4 इज इक्वल टू 1, क्या ये पॉसिबल है, नहीं है, तो ऑप्शन ए रिजेक्ट हो गया। ऑप्शन बी पे आते हैं, एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर, एक्स स्क्वायर 1/2 वाई स्क्वायर 1/2, क्योंकि इसका स्क्वायर कर लो एक्स और वाई का, इंटू एक्स स्क्वायर 1/2 प्लस 1/2 प्लस 3, इसको जोड़ोगे देखो ये क्या हो गया 1/4, ये कितना 1/2 1/2 1 प्लस 3 यानी कि 1/4 इंटू क्या हो गया 4, ये क्या 1 के इक्वल आ गया, यानी हमारा आंसर यहीं मैच कर गया। तो ऑप्शन नंबर बी इज द राइट आंसर, क्योंकि LHS को हम सोल्व किए राइट लेफ्ट हैंड साइड को, तो राइट हैंड साइड आ गया। तो ये तरीका था करने का, नहीं आता तो हम आगे चेक करते, आ गया तो मैं नो नीड टू चेक सी एंड डी। आई होप आपको ये समझ में आ गया होगा। चलिए ये क्वेश्चन भी CGL मेंस 2016 में पूछा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 266। देखिए 266 क्या कहा गया, x tan थीटा प्लस cosec 45 डिग्री इज इक्वल टू sec 45 डिग्री, देन द वैल्यू ऑफ एक्स स्क्वायर प्लस, ये तो सारी वैल्यू पता है हमें, x tan 60 प्लस cos 45 डिग्री इज इक्वल टू sec 45 डिग्री। चलो हम करते हैं, x इंटू tan 60 होता है √3, cos 45 1/√3 सॉरी 1/√2 होता है इज इक्वल टू sec 45 √2। चलो मैं सोल्व कर लेता हूँ, x √3x इसको लिख सकता हूँ इज इक्वल टू, इसको मैं इधर लेके जाता हूँ तो √2 माइनस 1/√2, इसको मैं सोल्व करूँगा एलसीएम लेके तो √2 2 माइनस 1 यानी कि 1/√2, यानी √3x इज इक्वल टू 1/√2 आ गया। तो x की वैल्यू क्या हो गई, x की वैल्यू 1/√2 इंटू √3, यानी मैं इसको अंदर ले जाऊं तो 1/√6। हमें पूछा क्या गया है, एक्स स्क्वायर प्लस 1 एक्स स्क्वायर प्लस 1 एक्स स्क्वायर 1/√6 का होल स्क्वायर प्लस 1 यानी 1/6 प्लस 1, एलसीएम लूँ तो 6 1 प्लस 6 यानी कि क्या हो गया 7/6, 7/6 कौन सा आंसर हो गया, ऑप्शन नंबर बी इज द राइट आंसर ऑफ दिस क्वेश्चन। और ये क्वेश्चन CGL मेंस 2016 में पूछा गया था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। क्वेश्चन नंबर 267, x एंड y टू एक्यूट एंगल, यानी x भी लेस देन 90 होगा, y भी लेस देन 90, x प्लस वाई क्या होना चाहिए लेस देन 90, दोनों का सम भी क्या होना चाहिए 90 से छोटा। हमारे पास एक क्वेश्चन दिया गया साइन 2x माइनस 20 डिग्री इज इक्वल टू कोस 2, यहाँ पे y है 2y प्लस 20 डिग्री। अगर नहीं समझ में आता हिंदी में देखो यहाँ पे दिया गया है, ठीक है। अब आपको ऑलरेडी मैंने पढ़ा चुका हूँ साइन A इज इक्वल टू कॉस B होता है इफ कंडीशन क्या होता है A प्लस B क्या होना चाहिए 90 डिग्री। तो मैं यहाँ पे कलर चेंज कर लूँ, देखिए ये है साइन A और ये है साइन B कॉस B, साइन A इज इक्वल टू कॉस B जब ये कंडीशन सेटिस्फाइड होना चाहिए, यानी A प्लस B 2x माइनस 20 डिग्री प्लस 2y प्लस 20 डिग्री और ये किसके इक्वल आना चाहिए 90 डिग्री, ये कैंसिल हो गया। और हमें पूछा क्या गया था tan x प्लस वाई की वैल्यू पूछा गया, यहाँ से देखो यहाँ पे 2 और यहाँ पे 2 कॉमन कर लूँ तो क्या हो गया x प्लस वाई इज इक्वल टू 90 डिग्री, तो क्या हो गया x प्लस वाई की वैल्यू कितनी हो गई 45 डिग्री। जब हमारे पास x प्लस वाई की 45 डिग्री हो गई तो हमें पूछा गया है tan x प्लस वाई की वैल्यू, यानी tan
x प्लस वाई की वैल्यू कितना है 45 डिग्री और tan 45 डिग्री की वैल्यू क्या होती है 1। तो कौन सा आंसर मैच कर गया, ऑप्शन नंबर सी इज द राइट आंसर ऑफ दिस क्वेश्चन। और ये क्वेश्चन भी आपके मेंस के पेपर में पूछा गया है। थोड़ा सा मैं लाइट कट गया है, इन्वर्टर ऑन कर लूँ, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आपके मेंस के पेपर में पूछा गया था, आप आसानी से क्वेश्चन को कर सकते हैं। चलिए इन्वर्टर ऑन हो चुका है क्योंकि लाइट कट गई थी अचानक। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, मूव करते हैं। यहाँ पे जो हमारा पास्ट क्वेश्चन था, आंसर क्या हो गया था सी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, कलर मैं चेंज कर लूँ एस। क्वेश्चन नंबर 268 पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर 268 देखिए क्या कहा गया है, ए स्क्वायर सेक स्क्वायर एक्स माइनस बी स्क्वायर टेन स्क्वायर एक्स इज इक्वल टू सी स्क्वायर। चलिए ए स्क्वायर सेक स्क्वायर एक्स माइनस बी स्क्वायर टेन स्क्वायर एक्स इज इक्वल टू सी स्क्वायर। देन द वैल्यू ऑफ, हमसे पूछा गया है सेक स्क्वायर एक्स प्लस टेन स्क्वायर एक्स की वैल्यू, एक कंडीशन दिया गया है इज इक्वल टू एज्यूम क्या होगा, लेकिन कंडीशन दिया गया है बी स्क्वायर नॉट इक्वल टू ए स्क्वायर, यानी बी स्क्वायर ए स्क्वायर के इक्वल नहीं है। अगर इक्वल होता तब तो क्या हो जाए सेक स्क्वायर थीटा माइनस टेन स्क्वायर थीटा, अगर इक्वल होता तो ये ए और बी इक्वल हो जाते, तो ये कैंसिल हो जाते, मतलब ये वाला और ये वाला 1 1 हो जाता। इक्वल मतलब 1 1 भी ले सकता हूँ, तो सी स्क्वायर भी क्या हो जाता है 1, क्योंकि फॉर्मूला पढ़ चुके हो सेक स्क्वायर थीटा माइनस टेन स्क्वायर थीटा क्या होता है 1। लेकिन यहाँ पे इक्वल नहीं है। अब जब इक्वल नहीं तो हमें सोल्व करना पड़ेगा। ए स्क्वायर सेक स्क्वायर थीटा को मैं क्या लिख सकता हूँ 1 प्लस टेन स्क्वायर थीटा, क्यों, क्योंकि हमें पता है सेक स्क्वायर एक्स क्या होता है 1 प्लस टेन स्क्वायर एक्स माइनस बी स्क्वायर, ठीक है, टेन स्क्वायर एक्स ऐसे ही रहने दो, और इधर क्या हो गया सी स्क्वायर। अब मैं क्रॉस मल्टीप्लाई कर लूँ तो ए स्क्वायर प्लस ए स्क्वायर टेन स्क्वायर एक्स माइनस बी स्क्वायर टेन स्क्वायर एक्स इज इक्वल टू सी स्क्वायर। अब मैं ए स्क्वायर को ऐसे ही रहने दूँ, इन दोनों में क्या कॉमन है, इन दोनों में टेन स्क्वायर एक्स, यहाँ भी टेन स्क्वायर एक्स कॉमन कर लूँ, टेन स्क्वायर एक्स कॉमन कर लिया तो क्या हो गया ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर इज इक्वल टू सी स्क्वायर। यहाँ तक हो गया। अब देखो मैं क्या करने जा रहा हूँ, हमें पूछा क्या गया है क्वेश्चन में, हमें पूछा गया सेक स्क्वायर एक्स प्लस टेन स्क्वायर एक्स की वैल्यू पूछी गई है। अब मैं क्या करूँ इसको, हाँ चलो यहाँ पे रहने दो, टेन स्क्वायर एक्स क्या हो जाएगा सी स्क्वायर, इसको मैं इधर लेके जाता हूँ माइनस ए स्क्वायर हो गया, टेन स्क्वायर एक्स सी स्क्वायर सॉरी टेन स्क्वायर एक्स यहाँ पे ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर ऐसे रहेगा। अब हम निकाल लें, क्या निकाल लें, टेन स्क्वायर एक्स क्या हो गया सी स्क्वायर माइनस ए स्क्वायर अपॉन ए स्क्वायर प्लस ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर यहाँ पे, ठीक है। टेन स्क्वायर एक्स तो मिल गया हमें, टेन स्क्वायर एक्स मिल गया। अब हमें क्या निकालना है सेक स्क्वायर एक्स, टेन स्क्वायर एक्स इतना है, सेक स्क्वायर एक्स कैसे निकालोगे, अभी सेक स्क्वायर थीटा क्या होता है 1 प्लस टेन स्क्वायर थीटा, तो मैं अब इसको यूज करूँगा, मैं पूरा मिटाने जा रहा हूँ, ठीक है। टेन स्क्वायर एक्स मैं यहाँ पे चलो पूरा इरेज कर रहा हूँ, हमारे पास आ गया टेन स्क्वायर एक्स क्या हो गया सी स्क्वायर माइनस ए स्क्वायर अपॉन ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर। हमें निकालना क्या है सेक स्क्वायर एक्स प्लस टेन स्क्वायर एक्स, सेक स्क्वायर एक्स प्लस टेन स्क्वायर एक्स, सेक स्क्वायर एक्स को लिख सकता हूँ 1 प्लस टेन स्क्वायर एक्स प्लस ये भी क्या हो जाएगा टेन स्क्वायर एक्स, यानी क्या हो गया 1 प्लस 2 टेन स्क्वायर एक्स निकालना है। चलो 1 प्लस 2 टेन एक्स स्क्वायर एक्स निकालना है, तो 1 प्लस 2 इंटू टेन स्क्वायर एक्स क्या है सी स्क्वायर माइनस ए स्क्वायर अपॉन ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर। एलसीएम ले लूँ यहाँ पे 1, तो एलसीएम कितना हो जाएगा ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर क्या हो गया ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर प्लस यहाँ पे मल्टीप्लाई कर दूँ तो 2c स्क्वायर माइनस 2a स्क्वायर हो गया। चलो अब यहाँ पे मैं देखता हूँ, यहाँ पे देखो यहाँ पे ए स्क्वायर माइनस 2a स्क्वायर क्या हो गया माइनस ए स्क्वायर, यानी माइनस ए स्क्वायर, और देखो 2c स्क्वायर प्लस 2c स्क्वायर, और ये क्या रहा माइनस बी स्क्वायर अपॉन नीचे क्या हो गया ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर। अब देखो हमारे पास क्या है, यहाँ पे ये तो आ गया, हमारे पास देखो नीचे क्या है बी स्क्वायर प्लस ए स्क्वायर या बी स्क्वायर माइनस ए स्क्वायर। तो नीचे मैं क्या कर लूँ ऊपर और नीचे माइनस कॉमन कर लूँ, ऊपर माइनस कॉमन कर लिया तो क्या हो जाएगा
बी स्क्वायर प्लस ए स्क्वायर माइनस 2c स्क्वायर, और नीचे माइनस कॉमन कर लूँगा तो क्या हो जाएगा, बी स्क्वायर माइनस ए स्क्वायर। अब देखो मैं कलर चेंज कर रहा हूँ, माइनस से माइनस कैंसिल, हमारा ये आंसर आ जाएगा। तो कौन सा मैच कर गया, बी स्क्वायर प्लस ए स्क्वायर प्लस 2c माइनस 2c स्क्वायर अपॉन बी स्क्वायर माइनस, ऑप्शन कौन सा मैच कर गया, बी इज द राइट आंसर ऑफ दिस क्वेश्चन। और ये क्वेश्चन भी मेंस के पेपर में 2016 में पूछा गया था। ठीक है, तो आई होप आपको समझ में आ गया होगा कि किस तरह से हमें करना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। क्वेश्चन नंबर 269, देखिए दिया गया 269 क्या, 1 प्लस सेक स्क्वायर थीटा, 1 प्लस सेक 20 डिग्री प्लस, अब देखो मैं ऑलरेडी पढ़ा चुका हूँ tan a इज इक्वल टू होता है cot b, कब, जब a प्लस बी क्या हो 90 डिग्री। तो सारे को मैं b, देखो यहाँ पे क्या है, cot 70 डिग्री को लिख सकता हूँ tan 20 डिग्री, क्यों, क्योंकि 20 प्लस 70 क्या होता है 90 डिग्री। तो सारे को मैं 70 को 20 में कन्वर्ट कर रहा हूँ, तो ये cot 70 क्या हो जाएगा tan 20 इंटू 1 माइनस कोसेक 20 को ऐसे ही रहने दो, और tan 70, अब देखो मैं लिख सकता हूँ tan 70 इज इक्वल टू cot 20, क्यों, क्योंकि 70 प्लस 20 कितना होता है 90। तो इस tan 70 को मैं क्या कर रहा हूँ cot 20 लिख सकता हूँ। क्यों मैंने ऐसा किया, क्योंकि सारे को मैंने 20 के फॉर्म में लिख दिया, 20 डिग्री के फॉर्म में, क्योंकि इधर उधर थे। अब देखो, अब मैं आपको बता रहा हूँ मेथड 1। मेथड 1 आप देखना सेम क्वेश्चन आ जा रहा है, ये सेम क्वेश्चन हो जा रहा है, क्वेश्चन नंबर 254। तो बेसिक तरीका क्या है, इन सारे को मल्टीप्लाई करो इसमें, फिर इसको एक्सपेंड कर दो। क्वेश्चन नंबर 254 देखोगे समझ में आ जाएगा। दूसरा तरीका मेथड 2 होता है सॉर्ट करने का, कि थीटा इज इक्वल टू 20 डिग्री है, इसको रिप्लेस कर दो, थीटा की वैल्यू 45 ले लो। ये कोई तरीका नहीं है, देखो मैं अगेन बता रहा हूं, दैट इज नॉट द वे, एक्चुअल मेथड इज 254। ये क्या है, हमने ट्रिक्स जनरेट कर लिया कि थीटा की वैल्यू 20 थी, उसको 45 से रिप्लेस कर लो। तो 1 प्लस हर जगह 45 लिख लो, ठीक है, क्योंकि आंसर आ गया था इसलिए मैं करा रहा हूं, ये कोई लॉजिक नहीं है, ये ट्रू सॉल्यूशन नहीं है। ठीक है, ट्रू सॉल्यूशन के लिए आप 254 की देखिएगा। हाँ, एक तरीका है, इसको शॉर्ट तरीका बोल सकते हो, क्योंकि आंसर आ जाता है इससे, इसलिए मैंने आपको बता दिया कि शॉर्ट फॉर्म में कैसे करो, क्योंकि वो एक्सपेंशन बड़ा हो जाता है। और इसकी मेरे को आंसर तक याद है, इसकी आंसर 2 आती है, आप देख लेना उसी टाइप में आ गया है। तो इसीलिए मैंने इसको थीटा की वैल्यू 45 पे चेक करके देखा तो बन जा रहा है, लेकिन ये दैट इज नॉट द एग्जैक्ट सॉल्यूशन। एग्जैक्ट सॉल्यूशन इज, यू कैन सी क्वेश्चन नंबर 254। अब देखो 1 प्लस सेक 45 रूट 2 tan 45 1 इंटू 1 माइनस कोसेक 45 रूट 2 सेक 40 cot 45 1। अब देखो यहाँ पे क्या हो गया 2 प्लस रूट 2, यहाँ पे क्या हो गया 2 माइनस रूट 2, a प्लस बी ए माइनस बी, ए का स्क्वायर 2 का स्क्वायर 4, क्योंकि ये क्या है a प्लस बी और ये क्या है a माइनस बी, तो a स्क्वायर 2 का स्क्वायर और रूट 2 का स्क्वायर 2, यानी 4 माइनस 2 दैट मीन्स 2। ठीक है, ये बनाने का तरीका है, हमने क्या किया उसको रिप्लेस कर दिया 45 पे, लेकिन दैट इज नॉट द एग्जैक्ट सॉल्यूशन। दैट इज, अगर इसको बोलें तो ट्रिक्स, क्योंकि ट्रिक्स इज अप्लाइड फॉर सम पार्टिकुलर क्वेश्चन। ये इसी क्वेश्चन के लिए वैलिड है, अदर क्वेश्चन के लिए नहीं। लेकिन अगर आपको जनरल सॉल्यूशन देखना है तो आप क्वेश्चन नंबर 254 देखो, क्योंकि वही क्वेश्चन था ये। ठीक है, रिपीट कर दिया गया था दोबारा, वो प्री के पेपर में था, ये मेंस के पेपर में पूछ दिया गया था। तो यही चीज़ आपको समझनी चाहिए कि क्वेश्चन का लेवल कुछ भी हो, अगर आपको रिप्लेस करने आता है तो आप क्वेश्चन को बना सकते हो। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं, क्वेश्चन नंबर 270। देखिए क्वेश्चन नंबर 270 क्या कहा गया है, हमारे पास दिया गया है tan 4 थीटा प्लस tan स्क्वायर थीटा इज इक्वल टू 1। तो हमें पूछा गया cos 4 थीटा प्लस cos स्क्वायर थीटा क्या होगा। tan स्क्वायर थीटा को मैं इस तरह से लिख सकता हूँ, tan स्क्वायर थीटा इंटू tan स्क्वायर थीटा प्लस tan स्क्वायर थीटा इज इक्वल टू 1। इन दोनों में tan स्क्वायर थीटा कॉमन कर लेता हूँ, तो tan स्क्वायर थीटा कॉमन कर लिया तो क्या हो गया tan स्क्वायर थीटा प्लस 1 इज इक्वल टू 1। और आपने पढ़ा होगा 1 प्लस tan स्क्वायर थीटा क्या होता है, सेक स्क्वायर थीटा होता है। तो चलो इसको मैं ऐसे ही रहने देता हूँ, tan स्क्वायर थीटा ये क्या हो गया सेक स्क्वायर थीटा इज इक्वल टू 1। यहाँ तक आ गया हमारे पास। अब मैं इसको करूं तो tan स्क्वायर थीटा इज इक्वल टू, इसको इधर तो क्या हो जाएगा डिवाइड हो जाएगा सेक स्क्वायर थीटा, और 1 बाई सेक थीटा क्या होता है cos थीटा, यानी ये क्या हो गया cos स्क्वायर थीटा।
हमारे पास ये पता चल गया, देखो मैं पूरा हटाने जा रहा हूँ इसको, पूरा नहीं हटाने, इसको इरेज कर दूँ। हमारे पास ये चीज़ पता चल गई, मैं कलर चेंज कर लेता हूँ, कि tan स्क्वायर थीटा क्या है, cos स्क्वायर थीटा के बराबर है। अब जो हमारे पास क्वेश्चन पूछा गया है, क्वेश्चन पूछा है cos 4 थीटा प्लस cos स्क्वायर थीटा। cos स्क्वायर थीटा की जगह पे तो क्या लिख दूँ, tan स्क्वायर थीटा प्लस cos 4 थीटा, तो इसका स्क्वायर कर दूँ बोथ साइड, तो क्या हो गया, ये cos 4 थीटा और इधर कितना हो जाएगा tan 4 थीटा। cos 4 थीटा क्या हो गया, tan 4 थीटा। अब अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन इसकी वैल्यू क्या दी गई थी, देखो 1, तो आंसर क्या हो गया 1। कौन सा आंसर मैच कर गया, ऑप्शन नंबर सी। और ऐसे क्वेश्चन 3-4 बार रिपीट किए जा चुके हैं, मैंने आपको दिखा चुका हूँ। ये क्वेश्चन प्री में भी पूछा जा चुका है और मेंस में भी, ओनली फॉर डाटा का वेरिएशन करके, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, क्वेश्चन नंबर 271। देखो हमारे पास दिया गया है 8 sin 6 थीटा प्लस कोसेक 6 थीटा माइनस 12 sin 4 थीटा प्लस cos 4 थीटा। ठीक है, मैं एक चीज़ ऐसे क्वेश्चन मैं बता देता हूँ कि कौन से क्वेश्चन पूछा गया था। इससे पहले एक और क्वेश्चन में ऐसा पूछा गया था, उस क्वेश्चन को मैं देख लेता हूँ बुक्स में कहाँ पे है, क्योंकि ऐसे क्वेश्चन मैंने कराया था। देखो 2 मेथड से कराया था, चलो मेरे को याद नहीं आ रहा, मैं बता दूँ कि पुट वैल्यू पुटिंग मेथड मैंने बताया था, तो उस तरह से कर सकते हो। ऐसे मैंने बताया था कि थीटा की वैल्यू या तो 0 डिग्री रख लो या थीटा की वैल्यू 90 डिग्री रख लो, आंसर पे कोई इफेक्ट नहीं आने वाला है। तो चलो या तो आप 30 भी रख सकते हो, 60 भी रख सकते हो, 45 भी, कुछ भी रख सकते हो थीटा की वैल्यू, लेकिन आपको क्या होना चाहिए कि वो कंडीशन को होल्ड करना चाहिए। बस हम इजीली करने के लिए, क्वेश्चन को इजी बनाने के लिए थीटा की वैल्यू 0 या 90 रखते हैं। तो 0 रख लूँ, पहले 0 पे चेक कर लेता हूँ। 8 इंटू साइन 0 कितना होता है, 0, 0 पे पावर 6 0, प्लस कोस 0 1, 1 पे पावर 6 1, माइनस 12 इंटू साइन 0 0, 0 पे पावर 4 0, कोस 0 1, 1 पे पावर 4 1, यानी 8 माइनस 12, यानी कि आंसर कितना हो गया -4। एक तो ये तरीका है। दूसरा तरीका क्या है, थीटा की वैल्यू 90 डिग्री रख लो, 90 डिग्री से भी बन जाएगा। 90 डिग्री रखूंगा तो 8 इंटू साइन 90 1, 1 पे पावर 6 1, प्लस कोस 90 0, 0 पे पावर 6 0, माइनस 12 इंटू साइन 90 1, 1 पे पावर 4 1, कोस 90 0, 0 पे पावर 4 0। तो क्या हो जाएगा 8 माइनस 12, यहाँ से भी आ गया -4। ऐसा नहीं है, आप 30 भी रखोगे तो भी आंसर आएगा, 60 रखोगे, 45 रखोगे, बस वो क्या हो जाएगा, लेंदी हो जाएगा। इसलिए हमने इस तरह से किया। आप चेक कर सकते हो 30 डिग्री पे भी और 60 डिग्री पे भी। और ये क्वेश्चन भी सीजीएल मेंस 2016 में पूछा गया था। तो इस तरह से हमने ट्रिगो टॉपिक पूरी तरह से एंड कर लिया। ट्रिगो टॉपिक से मैंने बोला था 271 क्वेश्चन में कंप्लीट कराने वाला हूं, तो अब कंप्लीट हो चुका। अगर आपको सीक्वेंस वाइज देखना है तो आप मेरे चैनल की प्लेलिस्ट में जाइए। अगर आपने 1 से लेकर के 271 क्वेश्चन ट्रिगो के कर लिए, तो जिन लोगों को भी ट्रिगो में प्रॉब्लम आती है, अब लाइफ में आपको ट्रिगो वाले सब्जेक्ट में प्रॉब्लम नहीं आएगी, आपको मज़ा आना स्टार्ट हो जाएगा अगर आपने कॉन्सेप्ट एंड लॉजिक को समझते हुए किया है। तो वीडियो अच्छी लगेगी तो वीडियो को लाइक जरूर किया कीजिए, जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके शेयर कीजिएगा और कमेंट्स करके जरूर रिप्लाई दिया कीजिए, क्योंकि आपको इस सेशन से हेल्प मिला कि नहीं। देखिए मेरे 2 पेज को, अब नेक्स्ट जो हमारा टॉपिक आएगा वो नेक्स्ट टॉपिक भी मैं बता देता हूँ। नेक्स्ट जो टॉपिक है वो है आपका डिस्काउंट, ठीक है, डिस्काउंट टॉपिक होगा। और इसके नेक्स्ट आएगा आपको जो टॉपिक होगा वो होगा पार्टनरशिप। और कल से जो इसके बाद जो हमारा नेक्स्ट टॉपिक है मेनली वो है डीआई, डाटा इंटरप्रिटेशन। तो कल से आपको डीआई की वीडियो मिलेगी, डीआई एज वेल एज डिस्काउंट, 2 वीडियो मिलेगी, एक वीडियो डीआई की और एक वीडियो डिस्काउंट की, ठीक है। देखिए पेड कोर्स हैं, अगर आप ज्वाइन करना चाहते हो ज्वाइन कर सकते हो। अगर आपको रीजनिंग में प्रॉब्लम आ रही है तो आप रीजनिंग कोर्स ज्वाइन कर सकते हो। इस कोर्स की फी है 300 रुपीज़, आप लाइफ टाइम तक यूज कर सकते हो। इसमें आपको सीजीएल, सीपीओ, सीएचएसएल, एमटीएस एग्जाम कवरअप हो जाएगा। 100+ वीडियो लेक्चर्स हैं, वर्बल एंड नॉन वर्बल दोनों सेक्शन मिलेंगे आपको, पीडीएफ नोट्स भी मिलेगा और पीडीएफ प्रैक्टिस क्वेश्चन भी मिलेगा। और ये कोर्स जो है ये क्या है, बाइलिंगुअल है, ठीक है। एक साइंस स्पेशल कोर्स है जिस कोर्स की फी है 499 और आप इसको भी लाइफ टाइम तक यूज कर सकते हो। इसमें आपको सीजीएल, सीपीओ, सीएचएसएल, एमटीएस एग्जाम कवरअप ही होगा, एज वेल एज आपको आरआरबी, एनटीपीसी एग्जाम भी कवरअप हो जाएगा। क्योंकि आपको क्या है, एनटीपीसी के एग्जाम में 40 क्वेश्चन जीके जीएस के पूछे जाते हैं, जिसमें से
10 से 12 क्वेश्चन साइंस के पूछे जाते हैं जो आप यहाँ से कवर अप कर सकते हो। इसमें आपको 100+ वीडियो लेक्चर्स मिलेंगे, फिजिक्स, केमिस्ट्री एंड बायोलॉजी के कंप्लीट वीडियो मिलेंगे, एज वेल एज आपको बाइलिंगुअल ये भी कोर्स है। कोर्स क्या है? बाइलिंगुअल। अब बात आती है आप कोर्स के बारे में तो जान लिया, आप कोर्स को ज्वाइन कैसे करोगे, बाई कैसे करोगे। गूगल तेज ऐप्स के थ्रू पे कर सकते हो, ये मेरा गूगल पे ऐप नंबर दिया गया। फ़ोन पे ऐप्स के थ्रू पे कर सकते हो, ये मेरा फ़ोन पे ऐप नंबर दिया गया है। आप अकाउंट नंबर के थ्रू भी पे कर सकते हो, यहाँ पे मेरा अकाउंट नंबर भी डिटेल्स दिया गया है। पे करने के बाद आपको क्या करना होगा, उस पे स्लिप की स्क्रीनशॉट इस दिए गए व्हाट्सएप नंबर पे सेंड करना होगा। उसके बाद मैं आपको लिंक प्रोवाइड करूंगा, उस लिंक के थ्रू आप जिस भी कोर्स के लिए एक्सेस किए हैं आप उसको एक्सेस करना स्टार्ट कर दोगे मैं लिंक देने के बाद। आप चाहते हैं कि अपकमिंग मोर वीडियो आए तो जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके शेयर कीजिएगा इस वीडियो को, इस टारगेट को अचीव कर सकते हैं। और जो लोग टेलीग्राम चैनल पे ज्वाइन नहीं है तो इस वीडियो के कमेंट्स बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप ज्वाइन हो सकते हैं। थैंक यू, बाय बाय।